स्पोर्ट्स कार या सुपर बाइक के टायर वाइड क्यों होते हैं इतने? वाइड टायर मतलब रोड से ज़्यादा कांटेक्ट, जिससे ग्रिप और ट्रैक्शन इम्प्रूव होता है, स्पेशली हाई स्पीड या शार्प टर्न पर। जब ब्रेकिंग होती है तो ज़्यादा फ्रिक्शन क्रिएट होता है, इससे ब्रेकिंग डिस्टेंस कम होती है। और पावरफुल इंजन की पावर अगर नैरो टायर्स पर जाएगी तो व्हील स्पिन हो सकता है। वाइड टायर उस पावर को एफिशिएंटली रोड तक ट्रांसफ़र करता है।